ये आप झरिया का वीडियो देख रहे हैं। झरिया का ये जो भीड़ जो दिख रहा है आपको ना, ये भीड़ देखने के लिए रुका हुआ है, क्योंकि एक रात में अचानक से जोरदार आवाज़ के साथ एक ट्रक पूरा ज़मीन के अंदर घुस गया था। जी हाँ, 407 ट्रक जो खड़ा था रोड पर अचानक से ज़मीन के अंदर घुस गया था जोरदार आवाज़ के साथ। रात का समय था, देख सकते हैं ये ट्रक आपको किस तरह से गड्ढा में दिखाई दे रहा है आपको। यही ट्रक जो ज़मीन के अंदर घुस गया, जो रोड पे खड़ा था, किसी का हादसा नहीं हुआ, कोई आदमी था नहीं, तो खाली ट्रक घुसा अंदर। और इसको देखने के लिए काफ़ी भीड़ है और इसको निकालने की कोशिश किया जा रहा है। ये धनबाद झरिया मुख्य मार्ग इंदिरा चौक के पास घटना घटा है, क्योंकि वो इलाका बहुत ही डेंजर है। और देखिए ट्रक किस तरह घुस गया, किस तरह से आग निकल रहा है, वहाँ भली बात ही आपको दिखाई दे रहा है इसमें। और किरान भी आ चुका है इसको निकालने के लिए, क्योंकि इसको निकाला जाएगा, क्योंकि देखिए जल के पूरा ये खाक हो चुका है रात भर में। रात को घुसा था और सुबह में इसको निकाला जा रहा है। अब भीड़ देखने के लिए, भीड़ यहाँ पे जमा है पूरा पब्लिक का, बहुत भीड़ है यहाँ देखने के लिए। और किरान भी यहाँ पे देखिए आ चुका है, इसको निकाला जाएगा और निकाल के